हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग एंड अदर वीडियोस। तो उम्मीद आप सब होंगे खैरियत से। तो आज का व्लॉग हमारा शुरू होता है। तो व्लॉग स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमें ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन लाजमी कर लेना यार। एक तो इसका शोर बड़ा है, क्यों भाई टीडू सुना। तो आज के व्लॉग में हम रखेंगे अपने इस प्यारे से पैरट का न्यू नेम। भाई इसको थोड़ा सा बाइन अस्ता उस्ता निकालते हैं और इसको सोचते हैं इसका क्या नाम रखना है, क्योंकि इसका कोई नाम ही नहीं। हमने कहा क्यों ना आज इसका कोई नाम रख लिया जाए। है तो वैसे बड़ा क्यूट सा एंड बेबी सा। और देखो अभी एक्सरसाइज कर रहा है। कड़ी एक्सरसाइज है। तो गाइस जो इसने खा लिया वो इसका दिमाग में चला गया था। अब ये ऐसे एक्सरसाइज करके पेट में लेके आ रहा है। लो जी, ओए गाल सुन, तेरा नाम की रखी है? ऊपर ऊपर ऊपर, अंदर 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 हो, अंदर हो, बाहर नहीं आना ले। एक बारी फिर अरे तक को नहीं वापस आया। चल आ जा, बाहर आ जा। चल आ जाना बाहर। चल आ भी जा। ओहो चल बस कर, चल आ जा, बाहर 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 आ जा। खैर आज तो बड़ा खुश दिस रहा तू। की गल बनी है, की गल बन गई है? एक बारी और। खैर चल भाई आ जा, पिंजरे पे बैठ जा भाई। चल भाई। तो गाइस इसका नाम मुझे डिसाइड नहीं हो रहा। ये है फीमेल, मेल नहीं है ये फीमेल है। इसका नाम क्या हो सकता है? सिंपी? नहीं यार, सिंपी तो बड़ा बड़ा है। तेरा क्या नाम रखें तो ही बता दे। इसके हिसाब से इसका नाम मुझे लगता है आयशा। फीमेल कोई नाम रखना ना इदा है तो नहीं ना, कोई शैम्पी टाइगर वगैरह। टाइगर इधर रखना, टाइगर नहीं इधर रखना सी, इधर रख दिया। मैं मोबाइल तो वेना, मोबाइल लैके आंदे हैं ना अंदरों, मोबाइल तो सर्च करते हैं इदा की ना हो सकता है। चक भी मार दी है ना, इदा ना कोई अजीब जे रखना पैना। उत्ते उत्ते ही रो, उत्ते ही रो, उत्ते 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 ही रो। मैं मोबाइल लेके आना। तो गाइस अभी हमारी गाड़ी में सुबह लगी हुई है वाली पिजी का मोबाइल मैंने वगैरह ले लिया। तो अभी फिर उसका रखते हैं कोई नाम वगैरह। घबरी पे है। चलो जी कोई नाम वगैरह सोचते हैं की रखना है। लो जी पहले नंबर ते साढ़े शोरो जोशी साहब आ गए। लो जी मां सफदरोरी भी आ गए। इधे सर्च ते जाने इतने बोलन वाला ना कर लीए। भाई जी सुनाओ की हाल है? सेहत तबीयत ठीक है? सुबह का नाश्ता करना है, रोटी तो खा दो। थोड़ा मजाक भी की ना। इन वेख के मैं कोड़ी नाल वेंदा पिया, थोड़ी नाल रखींदा पिया है। तेरे वास्ते कोई छोर भी ना ले आइए, पेट से खुश रहते हैं। ओ पॉल स्टॉक पॉल। तो लले दा कोई नाम पूछ लिया। फीमेल पैरट के नेम्स। दो जी आ गए फीमेल पैरट्स के नेम। फीमेल नेम्स फॉर योर पैरट के मैंने की ना रखिंदा है। एक तो यार ऐड बड़े आ गए नहीं लगे, बंदा की करे। पहला नाम ही ना रखे है कैलो, मिछली, ऐ सारे नाम ने। रूसा, पेली, इस्लामी, बैली, लाला, पेली, पता नहीं की ना रखे ना। मेन च दसे कि की ना रखी है। फैमिली, मेला, कैली, लकी। मैं देना कोई ना नहीं सोना क्या लगता, दूजा ही कर दे ये कोई ना सोने हो।
ऐसी इन्हां ना रखे ने ए गाइस ए जेड़ा पैरट नहीं है ऐसी अन करीब ही लैके आना 1 मिनट ठहरो ये है ला जेड़ा पैरट है ते इहदे नाल इहदा बेड़ कराना वेने फिर इन्हां च कौन डाडा उसी गया चल इहदे विच वेने कोई पैरट नेम अगर हैं ते सोने जे ना खलास करदे हैं ए देखो ना इहदा ना क्या भी बैरी ना रख दईए क्योंकि है देखो फॉर फर्स्ट टाइम ओवन 150 नाम कैवी बेरी चॉकलेटू वलीना रोई एक में ना सुने की तुस देखें जेडी जेमी जैसी भी नहीं सही लूना भी नहीं सही रीना रीना कोई सही लगता है नाम रोना रखिए मोना ਇਹਦੇ ਹਲ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾਂ ਰੱਖਣਾ ਮੋਟੀ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਕੀ ਨਾਂ ਰੱਖੀਏ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪੈ ਰਹੀ मीज़ो बैरी तो गाइज मैं इहदा नाम डिसाइड कर लिया मैं इहदा नाम की रखना वो मैं दस दा तुहानू हले नहीं दसना हले वेट करो अज तो बाद इहदा नाम हो सी गया अज तो बाद तेरा नाम हो सी गया घूर के क्यों वेंदी मैं तेरा बंदा मारे है तेरा बंदा हाले तक आया नहीं तो मैं मार पहले दिता है अज तो बाद तेरा नाम होना है बैरी बैरी तू सुनदी कोई ना तू बैरी है अज तो बाद बैरी बैरी ठीक आ चलो गाइस उन्हें दे नाम तेन बुलाने हैं बैरी कम हियर बैरी चक नहीं मारना बैरी चक नहीं मारना बैरी कम हियर ओ उड़ गई बैरी बैरी उड़ गई बैरी किधर जानी बैरी रात है ए बैरी ए नी बैरी चक ना मारी तेरी मेहरबानी ए नी बैरी बैरी आज तो बाद तेरा नाम है बैरी की ना है बैरी चल अंदर जा तेरा नाम डिसाइड हो गया चल चक ना मानी तेरी मेहरबानी हो सीगी चल टोर भी जा आज तो बाद तेरा नाम है बैरी बैरी बेबू ओ बैरी बेबू चक मस्त तो फाइनली यार इसका नाम हमने बैरी वगैरह रख चुका नहीं है तो अभी हम तैयार होकर नाश्ता करके चलते हैं शॉप पर तो फाइनली यार एक और काम आ चुका है मेरे पास यार ये मैंने कहा था कि अम्मी ने कहा कि ये मोबाइल की सिम जोन सी है ना इसमें से डाल के ना इसमें निकाल दो अपनी सिम तो मैं अभी वो फ़िलहाल वही कर रहा हूँ 1 मिनट ठहरो इसको मैं पहले दोनों को खोल लूँ लो जी ए मेरी सिम निकल आई है ए आईटेल दी निकल आई है नोकिया आईटेल दोवां जेड़ा तुहानू पसंद है कमेंट च लाजमी दसे आए ठीक है ए चौकस चेक करो पूरा डिज़ाइन चेक करो बस तुसी मैं जी उन्हीं दी सिमा वगैरह चेंज कर लाना फिर तुहानू अगे भी दसी बार बार नहीं मैं दसना फिर दुकान ते जाना नाश्ता करके दस ते मैं दिता है